तो गाइस स्वागत है आपका कामली रोड वाली साइड पर। आप देख सकते हो अब ये रूफ का स्ट्रक्चर भी हम तैयार कर रहे हैं। ये रूफ का डिज़ाइन जो है तीन तरफ ढाल में रहने वाला है। मैं आपको इसके बारे में समझाता हूँ। ये यहाँ से एक सीधा पाइप जा रहा है, फिर एक ढाल ये इधर उतर रहा है और एक ढाल ठीक यहाँ से ये इधर उतर रहा है और वहाँ से सामने से एक ढाल ये उधर उतर रहा है उधर की तरफ। तो ये काफ़ी अच्छा डिज़ाइन और इस पर स्टोन कोटेड शीट रहेगी। तो सेपरेट रूम है उसका तो 4 ढाल होगा ही। और नीचे आप देख सकते हो ये वाला एरिया किचन का और डाइनिंग का है और ये इसमें एक रूम है, ये वाला रूम है इसमें। तो काफ़ी अच्छा कोटेज और ये रूफ के ऊपर काफ़ी अच्छा पोर्टल भी होने वाले हैं सारे। तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, जुड़ जाइए हमारे साथ।